अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मेरे पास एक ये 20 इंच की एलसीडी को कन्वर्ट कर दिया गया है एलईडी में। इसमें ये आप देख सकते ये कार्ड लगाया गया हुआ है। तो इससे मसला ये है कि इसकी ऑडियो नहीं आ रही और ऑडियो के लिए इसके अंदर स्पीकर नहीं लगाया गया। इसकी जो ये वायर है इसके ऊपर इसके स्पीकर लगाया गया है। तो अब मैं इसको चलाता हूँ और चेक करते हैं क्या इसकी सेटिंग में फ़ॉल्ट है या कोई और फॉल्ट है। तो पहले हम इसकी सेटिंग देख लेते हैं कि इसको क्या बैलेंस वगैरह कोई फॉल्ट तो उसका तो नहीं है। तो ये इसका साउंड का एरिया है, आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक है जी। तो ये इसका आप देख सकते हैं, इसका ये जो कि बैलेंस है वो हो रहा है, बैलेंस भी ज़ीरो पर है। तो इसको सेटिंग का कोई मसला नहीं है। अब जो भी मसला है इसको इसके कार्ड में ही है। तो अब हम इसमें यूएसबी लगा देते हैं। यूएसबी हमारी शो हो गई है जी। और अब मैं इसके ऊपर इसके स्पीकर लगा देता हूँ जो मेरे पास एक्स्ट्रा है। तो आप देख सकते हैं स्पीकर मैंने लगाया तो इसने आवाज़ वगैरह नहीं दी। तो अब हम इसको ओपन करते हैं और फिर चेक करते हैं कि इसकी कौन सी चीज़ ख़राब है। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं अमीर टीवी 9। जिन दोस्तों ने अभी तक अमीर टीवी 9 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल का बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। इसका पैनल मैंने उतार दिया, इसको अलहदा कर लिया जी। और इसमें जो हमने सबसे पहले ये आप देख सकते इसमें स्पीकर लगाए गए हैं और इसका जो कि ये अलहदा तार इसलिए निकाली गई कि हो सकता है अंदर वाले ख़राब हो गए हों, ठीक है जी। तो अब हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं जी। कि इसको कहीं से कोई वोल्टेज का मसला है या कोई और चीज़ का मसला है इसको। तो ये इसने ऑडियो क्यों बंद कर दी है। ये मैंने ग्राउंड लगा दिया। तो ये आप देख सकते हैं इसके ये 21 वोल्टेज आ रहे हैं जबकि इसको 12 से 13 वोल्टेज देने चाहिए थे, ठीक है जी। तो ये हमारे ऑडियो को जाते होते हैं और ये इसके 5 वोल्टेज इसमें ये हैं जी। तो ये 5 इसके ठीक आ रहे हैं जो हमारा इसके सिस्टम को ऑन करता है, इसलिए हमारी एलसीडी तो चल रही है और इसके ऑडियो नहीं आ रहे। तो इसलिए इसको 12 वोल्टेज 21 वोल्टेज मिल रहे हैं जबकि 12 चाहिए थे। और इसमें ये 7812 होना चाहिए। देखते हैं कौन सा नंबर है। तो ये आप देख सकते हैं जी। ये इसको 28 वोल्टेज आ रहे हैं और आगे इसने 12 वोल्टेज निकालने हैं, ठीक है जी। तो ये हमारा सबसे पहले तो ये हमारा 7812 ख़राब है, ये काम नहीं कर रहा। तो अब हमने पहले तो इसके 12 से 13 वोल्टेज फिक्स करने हैं और उसके बाद इसके ऑडियो को चेक करेंगे कि ऑडियो ख़राब हो गया है कि बच गया है। तो अब हमने इसमें अच्छे वाला काम करना है। तो ये इसमें 7812 लगाया गया है। तो अब हमने इसमें 7812 नहीं लगाना।
तो अब हमने इसमें CA 2596 ये हमने एक रेगुलेटर है, ये हमने लगाना है। ठीक है जी। तो इसको आप ये देख सकते हैं जी, इसके ऊपर लिखा गया है। तो इसको अब हमने इसको यहाँ से जो इन वोल्टेज देने हैं वो इसको 50 वोल्ट तक देख सकते हैं, 50 वोल्ट तक देख सकते हैं। और जो हम इसको आउट करा सकते हैं, जो हम 50 दे सकते हैं और आउट अपनी मर्ज़ी से 5 वोल्ट तक करा सकते हैं, 3 वोल्टेज निकाल सकते हैं। ठीक है जी। तो इसके 28 वोल्टेज आ रहे हैं और आगे हमने इसको 12 लेने हैं। तो अब हमने इसको इन दे देने हैं और आउट इसके ले लेने हैं। तो ये आप देख सकते हैं जी, ये इसके 28 वोल्टेज इन और ये इसका ग्राउंड, ये आप देख सकते हैं। ठीक है जी। इसको मैंने वोल्टेज दे दिए। तो अब मैं इसको पावर देता हूँ। तो अब हम इसके आउट वोल्टेज चेक करते हैं, ये कितने वोल्टेज आउट कर रहा है। तो ये अब हमारा 5 वोल्टेज आउट करा रहा है। तो अब हमने इसकी जो VR है इसको एडजस्ट करना है। तो अब हम इसके 13 वोल्टेज कर देते हैं ताकि ये डाउन ना हो। ठीक है जी। अगर हमारी सप्लाई का एम्पेयर कम हो और उसका कोई मसला ना बने, तो इसके मैंने 13 वोल्टेज कर दिए। अब इसके ये 13 वोल्टेज ना बढ़ने हैं ना कम होने हैं। ठीक है जी। तो अब हम इसके ये 13 वोल्टेज कार्ड को दे देते हैं और उसके बाद इसका ऑडियो हम चेंज करेंगे। ये आप जैसे ये हमारा इसका 12 का पॉइंट है। तो ये अब हम इसको इन के बजाय आउट के ऊपर लगा रहे हैं, क्योंकि हमने इससे आउट वोल्टेज लेने हैं। इन हमने दे दिए हुए हैं और ग्राउंड जो कि है हमारा वो एक ही है, ये नेगेटिव ग्राउंड एक ही है। तो एक हमने ग्राउंड इसको लगाया हुआ है। ठीक है जी। तो ये हमारा लग गया। तो अब हमने कार्ड उतार कर इसका ऑडियो चेंज करना है। IC को ओपन करने से पहले तो बेहतर है या हम इसको चेक कर लेते हैं, क्योंकि इसके वोल्टेज पहले ज़्यादा जा रहे थे, हो सकता है IC ना सड़ा हो। तो फिर भी चेक कर लेते हैं हम। चैनल मैंने लगा दिया, ये इसके मैंने स्पीकर के तारें लगा दी हैं। ठीक है जी। और ये मैंने USB लगा दी नीचे। और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो इसने ऑडियो की आवाज़ दे दी है। तो ये आवाज़ मैंने म्यूट कर दी है, आप देख सकते हैं। ठीक है जी। आवाज़ मैंने म्यूट की है। तो ऑडियो इसकी, क्योंकि ऑडियो इसका नहीं सड़ा, तो वो हमारे मुकद्दर। तो अब हम इसकी मुकम्मल फिटिंग करते हैं, क्योंकि इसका हमारा रेगुलेटर का ही मसला निकला। IC हमारा ऑडियो को बच गया है। तो अब मैं इसको मुकम्मल फिटिंग करके आपको दिखा देता हूँ। और ये जो हमारा CA 2596, आपने इसको कहीं ना कहीं लगा देना है। ठीक है जी। तो अब मैं यहाँ पर पेच लगा कर इसको यहाँ पर लगा देता हूँ। ठीक है जी। अगर आप इसको आज़ाद छोड़ेंगे तो ये नुकसान करेगा आपको, कहीं ना कहीं शॉर्ट हो जाएगा। तो ये आप जैसे ये मैंने इसको लगा दिया। ठीक है जी। LCD मैंने मुकम्मल कर दिया, इसकी फिटिंग भी मैंने कर दी है। तो अब हम इसको चलाकर इसकी ऑडियो आवाज़ चेक कर लेते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं इसने ऑडियो आवाज़ भी दे दी है, आवाज़ मैंने म्यूट कर दी। तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।